हेलो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वोडाफोन के सिम के बारे में। वोडाफोन के सिम में अगर हमें साउंड की प्रॉब्लम आती है तो हम उस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो अगर गाइस आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और ये प्रॉब्लम क्यों होती है मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर कुछ टिप्स देने वाला हूँ मैं आपको, जिससे आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ से मैं बैक आता हूँ। बैक आने के बाद अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाता हूँ और सेटिंग्स में जाने के बाद हमें नीचे जाना है और नीचे यहाँ पर मिलेगी हमें ऐप्स। तो ऐप्स को खोल लेना होगा। ऐप्स को खोलने के बाद हमें नीचे जाना होगा और नीचे जाने के बाद जो है हमें फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, फ़ोन को हमें खोल लेना है। तो ये हमारा फ़ोन का ऑप्शन, इसको खोल लेना है और इसको जो है हमें फोर्स स्टॉप करना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद परमिशंस में जाना है। परमिशंस में जो है हमें फ़ोन की परमिशंस, माइक्रोफोन की परमिशंस को जो है अलाउ कर देना है, ये बंद होगी। और यहाँ पर स्टोरेज की परमिशंस को भी अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ से जो है आप बैक आइएगा। बैक आने के बाद जाइएगा गाइस अपने सेलुलर नेटवर्क पे। सेलुलर नेटवर्क पे आपको चले जाना है और उसके बाद यहाँ पर जो है आपको मिलेगी एक्सेस पॉइंट नेम। एक्सेस पॉइंट नेम पर चले जाना है और इसको कर देना है रीसेट टू डिफ़ॉल्ट। रीसेट टू डिफ़ॉल्ट जैसे ही आप करेंगे उसके बाद बैक आना है और यहाँ पर नेटवर्क ऑपरेटर्स पर चले जाना है। नेटवर्क ऑपरेटर्स पर आपको जाने के बाद यहाँ पर दिखेगा चूज़ ऑटोमेटिकली, इस पर क्लिक कर देना। यहाँ पर नेटवर्क रजिस्टर हो जाएंगे। उसके बाद अपने मोबाइल को बंद कीजिएगा, खोलिएगा और फिर कॉलिंग करके देखिएगा। तो आपकी जो कॉलिंग है वो प्रॉपर तरीके से होने लग जाएगी। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो गाइस लाइक करना, लाइक करने के बाद हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।